वेलकम टू टेक सपोर्ट चैनल। आज हम आपको रिव्यू करने वाले हैं सैमसंग गैलेक्सी ऑन 7 का। तो चलिए इसको सबसे पहले अनबॉक्स कर लेते हैं और देख लेते हैं क्या सब है इसमें। चलिए, बहुत बेसिक सा हैंडसेट है, बहुत ही स्लिम है। इसका साइड में रख लेते हैं अभी और पहले इसके एसेसरीज़ को देख लेते हैं कि इसके साथ हमें क्या सब मिलता है। इसमें हम देखने रहे हैं, इसमें हमको एक क्विक स्टार्ट गाइड मिल रहा है, ठीक है। तो इसे कैसे यूज कर सकते हैं, तो एक यूज़र मैनुअल हो गया। तो इसे साइड में रखते हैं और देख लेते हैं। ये हमको एक हेडफोन मिल रहा है, बस बेसिक सा हेडफोन है, नॉर्मली जो सबके साथ आता है, इसके साथ भी वही है। और देख लेते हैं बैटरी इसका है। ये बैटरी आपको 3000 mAh की बैटरी मिलती है इसके साथ। और चार्जर इसका अच्छा क्वालिटी का है, देख सकते हैं। इसमें आपको एक ये फ्लैश हो जाए तो आपको देखने मिलेगा, ये देखिए देखने मिल रहा होगा आपको, ये 1 एम्पियर का चार्जर मिलता है इसके साथ आपको। और एक डेटा केबल है इसके साथ। तो चलिए, एसेसरीज़ में तो अच्छे खासे आइटम्स हैं। चलिए फ़ोन को ऑन करके देख लेते हैं फ़ोन के साथ क्या क्या फ़ीचर मिल रहे हैं इसमें। जहाँ तक कि ये देख रहे हैं, इसमें आपको 3000 mAh की बैटरी दिख रही है, फ़ोन मेमोरी 8 GB की दिख रही है, लार्ज डिस्प्ले है इसका, HD लार्ज डिस्प्ले, 13 मेगापिक्सल का बैक कैमरा है और 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है। और इसमें आपको 1.2 गीगाहर्ट्ज़ की प्रोसेसर मिल रही है और ये 4G इनेबल्ड हैंडसेट है। और इसके साथ आइडिया का एक ऑफ़र आ रहा है, आइडिया 4G का, जिसमें 343 पे कॉम्बो पैक मिल रहा है, ठीक है, जिसमें आपको 2 GB डेटा, 200 मिनट एंड 200 SMS फ्री मिलते हैं। तो चलिए फ़ोन को देख लेते हैं। सबसे पहले इसे ओपन कर लेते हैं, ये रहा, इसे ओपन कर लेते हैं, बैटरी निकाल लेते हैं अपनी। देखना है ये आपको बूट होने में कितना समय लेता है, तो बूटिंग टाइम भी इसका मायने रखता है। और फिर इसको हम आपको कंपैरिजन करके भी दिखाएंगे दूसरे फ़ोन के साथ। तो चलिए इसे ऑन कर लेते हैं। जी ऑन हो रहा है, देखना है कि ये कितनी जल्दी बूट होता है। अच्छी खासी स्पीड थी नॉर्मली। चलिए देख लेते हैं क्या फ़ीचर्स वगैरह दिए गए हैं इसके साथ। तो नॉर्मली सिंपल सा इसका यूज़र इंटरफेस है। जहाँ तक कि सेटिंग्स में बात कर लेते हैं हम इसके मॉडल की, तो इसके साथ में एंड्रॉयड लॉलीपॉप मिलता है 5.1.1। ये देखिए, अच्छे, जैसे कि मार्शमैलो अपडेटेड आ चुका है, बट इसमें अभी आपको लॉलीपॉप मिल रहा। हो सके ये आपको आगे अपडेटेड मिल जाए, ठीक है। तो इसका चलिए हम सबका मेमोरी चेक कर लेते हैं स्टोरेज में। ये देखिए इसमें आपको मिल रही है, ये देखिए फ्लैश हो जाए, ये देखिए ये आपको अवेलेबल मेमोरी इसमें दिखा रही है 3.89 GB की। और इसका फुल मेमोरी 8 GB की है। सिस्टम मेमोरी इसका स्टोर कर रहा है 3.46 GB। तो आपको यूज़र्स को इसमें अवेलेबल मिल जाता है 3.89, अप्रॉक्स 4 GB के आसपास आपको इसमें अवेलेबल मेमोरी मिल जाती है। तो और अब बात कर लेते हैं इसकी रैम की। तो चलिए रैम पे चलते हैं, इसके लिए एप्लीकेशंस पे। एप्लीकेशंस ये रहा, इसमें 1 GB का रैम आता है। तो देख लेते हैं रनिंग में क्या जा रहा है और फ्री कितना मिल रहा है यूज़र्स को। ये देखिए सिस्टम इसका 573 MB यूज़ कर रहा है, ऐप्स इसमें 176 की है और आपको फ्री मिल जाती है 640 MB, ठीक है। तो अच्छा खासा है। रैम अप्रोक्स आई थिंक 1.5 GB का हो गया इसमें। सिस्टम यूज़ कर रहा है 5680 और फ्री है 611। तो 1.5 GB का रैम मिल जा रहा है इसमें, अच्छा खासा रैम भी मिल रहा है। अब इस पर प्रोसेस पे बात करते हैं। इसका हम कैमरा देख लेते हैं, कैमरा कैसा है। चलिए कैमरा ओपन कर लिया, ये अच्छा खासा कुछ इसी का पिक ले लेते हैं।
देखिए ऑटो फोकस के लिए अच्छा इसमें दिया गया है ऑप्शन। देखिए कुछ पिक्स हम लोग ले लेते हैं इसमें। ऑटो फोकस तो अच्छा है इसमें, थोड़ा समय लग रहा है इसको, लेकिन बट फिर भी सही है। देख लेते हैं पिक्चर को कैसा पिक आया है। ये देखिए क्वालिटी बस ठीक ही ठाक है। 13 मेगापिक्सल की बात कही गई है, बट 13 मेगापिक्सल की क्वालिटी से कुछ डिफ़र है, फिर भी सही है जहाँ तक है। और चलिए अब हम आपको कंपेयर करते हैं इसको J7 के साथ। तो हमारे पास J7 अवेलेबल है। ये देखिए ये हमारा J7 है। इसमें देख लेते हैं हम लोग दोनों में क्या डिफ़र करता है। सबसे पहले देखिए स्क्रीन इसकी मिलती है सेम क्वालिटी की, इसमें भी 5.5 इंचेस है और इसमें भी 5.5 इंचेस है। कैमरा भी सेम मिलता है, डिफ़र ये हो रहा है कि इसमें फ्रंट में फ्लैश है और इसमें फ्रंट में फ्लैश नहीं दिया गया है। और जहाँ तक हम स्पीड की बात करते हैं तो चलिए इसको हम वाईफाई से कनेक्ट करते हैं। इसका हॉटस्पॉट मेरा ऑन है, इसे वाईफाई से कनेक्ट कर लेते हैं हम लोग। ये कनेक्ट हो गया। ये हम लोग इसमें जियो का नेट इस्तेमाल कर रहे हैं। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या एप्लीकेशंस वगैरह स्पीड से ओपन होते हैं। ये अपडेटेड आ रहा है, इसका अपडेट मांगा जा रहा है, कुछ समय लग रहा है, देखते हैं। इसमें समय लग रहा है, चलिए कुछ और देखते हैं। अच्छा इस पर अकाउंट डालना होगा मुझे, चलिए इसको हम बाद में दिखाएंगे आपको। फर्स्ट ऑफ हम देख लेते हैं दोनों का रैम, देख लेते हैं इस्तेमाल करके रैम कौन कितना यूज़ कर रहा है, किसमें कितना फ्री मेमोरी है। चलिए दोनों की सेटिंग्स पे आ जाते हैं और चेक कर लेते हैं। यहाँ तक देखा जाए तो ON7 थोड़ा फास्ट दिख रहा है इसमें, और J7 थोड़ा खुलने में समय ले रहा है। तो इसमें रैम के लिए ऑप्शन तो शो नहीं कर रहा है, शायद ये मार्शमैलो अपडेटेड है इसलिए इसमें रैम का ऑप्शन शो नहीं कर रहा है। तो इसे रहने देते हैं अभी और इसमें देख लेते हैं हम लोग। तो जहाँ तक इसमें देख रहे हैं आपको हाफ मेमोरी खाली मिल जाती है और ये ज़्यादा अच्छा है। और सबसे बड़ा इसका बात ये है कि ये बहुत ही स्लिम और बहुत ही हल्का है। ये आपको J7 के मुकाबले ये बहुत हल्का मिल रहा है आपको, बहुत लो क्वालिटी का है, बहुत लो मतलब कि इसका वेट है, बहुत नॉर्मल वेट है, बहुत अच्छा है, इसे आप कैरी कर सकते हैं। और जहाँ तक इसकी क्वालिटी की बात कही जाए तो नॉर्मली सही ही लग रहा है फ़ोन और सारा कुछ से ओके ही है। तो आप ये फ़ोन ले सकते हैं। इसका प्राइस आपको 8,990 पड़ जाएगा, ठीक है। जैसा कि मैंने मंगाया है फ्लिपकार्ट से तो मुझे 8,990 रुपये का आया है। तो आप भी मार्केट से ले सकते हैं या फ्लिपकार्ट से ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। इससे क्या होगा कि हम आपको फ्यूचर में अच्छे अच्छे पोस्ट ऐसे ही पोस्ट करते रहेंगे। और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू फॉर वॉचिंग।